हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं अपने गांव पर गई थी तो वहां पर फ्रेंड्स मुझे एक गिरगिट दिखा। वो काफ़ी टाइम से लकड़ी पर बैठा था और मेरी तरफ देख रहा था, तो सोची क्यों ना मैं इसकी एक वीडियो बना लूं। तो देखिए, मैं इसके पास यहां पर आई हूं और ये देखने में भी बड़ा क्यूट ही लग रहा है। ये काफ़ी टाइम से यहां पर बैठा है। देखिए, जैसे जैसे कैमरा घुमा रही हूँ ऐसे ऐसे ये फेस भी घुमा रहा है।